नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप इस पीसी का सलूशन निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने पिछले एक शॉर्ट वीडियो में आपको दिखाया था कि इसमें जो प्रॉब्लम है डिस्प्ले का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे मैं फिर से एक बार चला के आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए, यहाँ पे आसूस का मदरबोर्ड लगा हुआ है और इंटेल का प्रोसेसर है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे स्टार्ट का बटन है, तो सब कुछ आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे मॉनिटर भी आप देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए कोई डिस्प्ले वगैरह कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे देखिए ज़ोरों शोरों से जो सीपीयू का पंखा है वो चल रहा है और एसएमपीएस भी चल रहा है। तो कैसे आपको इस तरह का प्रॉब्लम आपको अगर होता है, आपके पीसी में अगर मिलता है आपको, तो कैसे आपको चेक करना है स्टेप बाय स्टेप और कैसे इसका सॉल्यूशन पाना है। तो दोस्तों, जिसके पास डेस्कटॉप वगैरह जो लोग चलाते हैं तो उसके पास ये वाला प्रॉब्लम होता ही होता है। डिस्प्ले नहीं आने से कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होता है। इस तरह का प्रॉब्लम तो हर किसी को सामना करना पड़ता है। तो एट फर्स्ट हम लोगों को क्या चेक करना है और कैसे चेक करना है, वही हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले। तो पूरा वीडियो देखिएगा दोस्तों, तभी आपको पता चलेगा कि कैसे इसका सॉल्यूशन पाना है। और दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के रखिए, क्योंकि मैं टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो अपलोड करते ही रहता हूँ, आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और मेरे चैनल पे बहुत सारा प्लेलिस्ट बना हुआ है, कंप्यूटर हार्डवेयर रिलेटेड, नेटवर्किंग रिलेटेड, प्रिंटर रिलेटेड, क्विकर रिलेटेड, जाके चेकआउट कीजिए, बहुत ही नॉलेज मिलेगा आपको। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे तो पंखा चल रहा है, तो अभी तो फिलहाल इसको बंद कर देते हैं। तो एट फर्स्ट देखिए, आप लोगों को देखना पड़ेगा कि मदरबोर्ड में एक स्पीकर होता है दोस्तों। तो आपके पास अगर स्पीकर इस मदरबोर्ड में इनबिल्ट नहीं है तो आपको अलग से स्पीकर मिलता है दोस्तों, इस तरह का। देखिए, इस तरह का स्पीकर आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो दोस्तों, स्पीकर से बहुत कुछ पता चलता है, इसका रैम का प्रॉब्लम है कि नहीं। तो एट फर्स्ट तो आपको चेक करना पड़ेगा रैम का सेक्शन, रैम को आपको खोल के थोड़ा सा क्लीन करके फिर से लगा के चेक करना पड़ेगा। अगर नहीं होता है तो दूसरा जो स्लॉट है उस स्लॉट में आपको चेक करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, इस मदरबोर्ड में देखिए कोई भी इनबिल्ट स्पीकर नहीं है बोर्ड में। तो इनबिल्ट स्पीकर अगर नहीं होगा तो मदरबोर्ड में कहीं ना कहीं स्पीकर लगाने का जगह तो होगा ही होगा। तो आपको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा ध्यान से देखने से आपको यहाँ पे मिल भी जाएगा। देखिए, चारों पिन का इस तरह का चारों पिन का आपको स्लॉट भी मिल जाएगा, जिसके साइड में बगल में आपको मिल जाएगा कि स्पीकर बोल के आपको लिखा वहाँ पे दिख जाएगा। तो वहाँ पे आपको स्पीकर को लगा देना है। तो स्पीकर लगाने से दोस्तों यहाँ पे जो बीप साउंड आएगा, तो उससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि इसका रैम का प्रॉब्लम है कि नहीं। अगर रैम का प्रॉब्लम है तो बीप साउंड देगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं इसको और देखते हैं बीप साउंड देता है कि नहीं। तो ध्यान से सुनिए दोस्तों। देखिए, यहाँ पे बीप साउंड दे रहा है। दोस्तों, आपको समझ में आ गया इसका रैम का प्रॉब्लम है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो रैम है, रैम को खोलना पड़ेगा और आपका रैम का जो ये वाला जो सेक्शन आपको दिख रहा है, इसको थोड़ा सा क्लीन करना पड़ेगा। आपको इरेजर है आप लोगों के पास, तो इरेजर से आपको क्लीन करना पड़ेगा और फिर से लगा के देखना पड़ेगा कि यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं। तो मेरा तो अभी तो फिलहाल जो रैम का सेक्शन आपको दिख रहा है ये तो साफ ही है, हम लोगों को समझ में आ चुका है। तो हम क्या करेंगे इसको, कई बार ऐसा भी होता है ठीक ठाक से इंस्टॉल नहीं होने से भी रैम का प्रॉब्लम देता है। तो आपको फिर से इसको लगा के देखना पड़ेगा कि ठीक ठाक से काम कर रहा है कि नहीं। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं फिर से। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखा देते हैं, यहाँ पे एक साउंड आपको मिल गया है और यहाँ पे देखिए डिस्प्ले भी आ चुका है। तो दोस्तों, थोड़ा सा
आप अगर आपका जो सीपीयू है, आपका जो मतलब कंप्यूटर है, उसको थोड़ा सा मतलब धीरे से स्टेप बाय स्टेप आप अगर चेक करेंगे तो आप भी मतलब इसको रिपेयर कर सकते हैं, आप अगर नॉर्मल यूज़र है तो। दोस्तों ये बहुत ही इजी है, मतलब रैम लगा के आपको चेक करना पड़ेगा। उससे उससे भी ज़्यादा मतलब इससे भी नहीं होता है तो आपको दूसरा जो स्लॉट दिया गया है तो स्लॉट का भी प्रॉब्लम हो सकता है, इसके वजह से मतलब रैम कनेक्ट नहीं हो पाता है मदरबोर्ड से। तो आपको दूसरा जो स्लॉट है उसमें लगा के देखना पड़ेगा। और आपके पास दोस्तों अगर 2 रैम लगा हुआ है, मतलब दोनों स्लॉट में दोनों रैम लगा हुआ है, तो एक एक करके आपको चेक करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कोई रैम मतलब ख़राब है कि नहीं। अगर आप लोग देखते हैं कि ये वाला रैम यहाँ पे भी इंस्टॉल करने के बाद डिस्प्ले नहीं आता है, दूसरा जो स्लॉट है वहाँ पे भी इंस्टॉल करने से डिस्प्ले नहीं आता है, तो आपको सिंपली क्या करना है, एक रैम को चेंज कर देना है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल फंडा है। आपका अगर बीप साउंड आ रहा है, बीप बीप करके साउंड आ रहा है, तो आपको रैम चेंज करना पड़ेगा। तो रैम चेंज करने से आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मतलब मैक्सिमम कंप्यूटर में क्या होता है, वो स्पीकर जो लगा मैंने अभी लगाया आप लोगों के सामने, वो स्पीकर लगा होता नहीं है। मतलब कई कई कंप्यूटर का जो सर्विस करते हैं वो लोग लगाते नहीं है, ऐसे ही भूल जाता है। तो उसके वजह से मतलब आप लोगों को पता भी नहीं चलता वहाँ पे बीप साउंड दे रहा है। तो पहले क्या कीजिएगा, बोर्ड में अगर इनबिल्ट स्पीकर है तो अच्छा है, बढ़िया है, नहीं तो आप अलग से स्पीकर लगा के एक बार चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों 80% जो प्रॉब्लम होता है मतलब नो डिस्प्ले का, वो रैम के वजह से ही होता है। और उसके बाद भी मतलब आपको नहीं मिल रहा है, मतलब ये वाला बीप साउंड तो नहीं आएगा, तो दूसरा कोई पार्ट्स आपको चेक करना पड़ेगा। तो उसके लिए अलग से वीडियो हम बना देंगे। तो आपका अगर डेस्कटॉप में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में डालिएगा किस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम पूरी कोशिश करेंगे उसके ऊपर एक वीडियो बनाने की। तो दोस्तों बहुत सारा मतलब प्रॉब्लम हम ऐसे ही एक वीडियो में बता नहीं सकते, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। तो अलग अलग प्रॉब्लम का अलग अलग सोल्यूशन होता है। तो उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, और आपका कोई प्रॉब्लम होगा तो कमेंट सेक्शन में डालिएगा, हम आपके लिए वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, और चैनल पे प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए, नॉलेज बढ़ाइए। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।